सो वेलकम है दोस्तों, एक बार फिर से आ गए हम बरई पनिहार और काफ़ी अच्छी जगह होने वाली है। बारिश आप देख ही रहे हैं, बहुत ही अच्छा मौसम भी हो रहा है। ग्राम पवा ये लगता है और ये बरई पनिहार का सबसे अच्छा क्षेत्र है। यहाँ पर आपको काफ़ी एंजॉयमेंट करने को मिलेगा। अभी प्रेजेंट टाइम में ये जगह काफ़ी फैमिली के साथ में पॉपुलर हो चुकी है, काफ़ी फैमिलीज आती हैं यहाँ पर। पानी लग नहीं रहा था कि इतना पानी होगा, लेकिन पानी का है यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है नहाने वाने का प्रॉब्लम। सो आइए, बरई पनिहार दोस्तों बहुत ही बेहतरीन जगह है और हम लोग एंजॉय करने के लिए आए हैं। सो आइए देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि पानी का प्रेशर ज़्यादा नहीं होता और पानी करीब 1 या 2 फुट के। यहाँ पर दाल बाटी का प्रोग्राम था। दाल बाटी आप देखिए कितना बेहतरीन नज़ारा है। और पानी सिर्फ 1 या 2 फुट, बस इससे ऊपर नहीं। आप पथरीला इलाका देख सकते हैं वहाँ तक, जहाँ तक पानी जा रहा है।